बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम है मोहम्मद एहसन। आज मैंने रोडेस के 4 टायर इंस्टॉल करे हैं मेरन गाड़ी में। और इस टायर का जो पैटर्न है में RX मोशन T01 के नाम से ये टायर आता है। टायर का साइज़ है 145/70 R12 और ये मेरन गाड़ी का स्ट्रोक साइज़ होता है 21 ईयर है, 37 वीक है। लेफ्ट साइड पे वीक, राइट साइड पे ईयर होता है। मैन्युफैक्चर डेट में मेड इन चाइना का ये टायर है। और रोडेस जो कंपनी है पहले जीनियो के नाम से आती थी, अब रोडेस के नाम से ये टायर आता है। टायर का डिज़ाइन देखिए कितना ज़बरदस्त है और 4 ग्रुप इसको आपने इसमें मिलने हैं। और स्मूथ टायर है, बिल्कुल सॉफ्ट टायर होता है, साउंडलेस टायर है बिल्कुल। और कच्चे पक्के हर रोड पर आप चला सकते हैं। ऑल राउंड ऑल रोड परफॉर्मेंस है और 50 से 55 हज़ार किलोमीटर आराम से चलता है। और इसमें 4 टायर में फिटिंग, फ्रंट व्हील बैलेंसिंग, न्यू नोजल हमने सारी सर्विस इंक्लूड की है। और इस एयर टायर की जो प्राइस है 6500 रुपये का रेट है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। शुक्रिया। अल्लाह।